अंदर से तब्दीली कैसे आएगी किताबें पढ़ के आती होती तो हमसे आ गई होती ना अलहमदिल्ला हम सब मुसलमान हैं सब कुरान पढ़ते रहे रोज़ाना पढ़ते हैं अल्लाह के फजल से तो तब्दीली क्यों नहीं आई हम नहीं आई तो अब कैसे आएगी एक लिटमस टेस्ट ये होता है कि हम उन लोगों को देखें कि जिनके अंदर ये तब्दीली आई उन्होंने, उन्होंने, उन्होंने क्या किया वो किस कहाँ गए किस अंदाज़ में अपना इलाज करवाया कि आज इस मुकाम पे वो पहुंच गए आप मुझे हाजी अब्दुल अब्दुलवाहाब साहब अब्दुल अब्दुल्क रायपुरी रह, रहा के खलीफा थे आखिरी उम्र तक पूरा अपना जिक्र अस्कार करते थे मौलाना रहमान साहब जो अभी बड़े हैं वो ख़्वाजा खान मोहम्मद साहब के खलीफा हैं अस ये कर रहा हूँ कि यहाँ जो दीन का इल्म है वो जो हुक्म हुआ है कि तुम देखो किससे लो क्योंकि यहाँ दिल बहुत काउंट करता है यहाँ ज़ाहिर से ज़्यादा बातिन क्योंकि कुरान के ऐरी तशरी तो बहुत आसान है किताबों में मिल जाती है उसकी बातनी तशरी मार्फत उसके हक़ाइ जो खुलते हैं वो दिल से दिल में खुलते हैं